अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम जिस वर्ड के बारे में पढ़ेंगे वो है यू। यू यू यू। यू की साउंड है अ अ अ अम्ब्रेला अम्ब्रेला अम्ब्रेला। अनजिप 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 अनजिप। अंपायर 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 अंपायर। लफ्ज है ये यू, साउंड है इसकी अम्ब्रेला अनजिप अंपायर। लफ्ज है ये यू, साउंड है इसकी अनजिप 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 अम्ब्रेला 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 अम्ब्रेला। अप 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 अप। लफ्ज है ये यू, साउंड है इसकी अनजिप अम्ब्रेला अप अम्ब्रेला अनजिप अंपायर। लफ्ज है ये यू, साउंड है इसकी वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह आपको अपनी नेमत रहमत बरकत अता फरमाए। अल्लाह हाफिज।